पल्सर 220 गाड़ी है। इसमें कस्टमर ने इंजन बनवाया। इंजन बनाने के बाद देखिए ये गाड़ी में एक तरह का साउंड आ रहा है। इसका हम क्लच खोल के देखेंगे। इसमें शायद यहाँ पे टाइमिंग चेन का आ रहा है या फिर इसका क्लच जो सीजर गियर आता है उसका साउंड आ रहा है। अगर इन दोनों में कोई एक फॉल्ट रहा या सिर्फ सीजर गियर जाके है तो पहले सीजर गियर को हम रेडी करके डालेंगे। अगर इसमें साउंड ठीक हो गया तो ठीक, नहीं तो हम इसका टाइमिंग चेन और टेंशनर जो है निकालेंगे। आपको ये साउंड किसका लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू। पल्सर 220 ये गाड़ी को हमने खोला। साउंड बहुत ख़तरनाक साउंड आ रहा था इसमें। हमने सोचा शायद टाइमिंग चेंज है क्या, लेकिन इसका टाइमिंग चेंज अच्छा है। लेकिन इसमें फॉल्ट जो है सीजर गियर और इसकी यहाँ जो पट्टी लगती है ये है। इसमें ये देखिए इसकी जो अंदर पट्टी लगती है वो पट्टी कट हो चुकी है और इसके बावजूद इसमें जो है सीजर गियर का एक साइड का व्हील जो है चला गया है। तो क्या हो रहा है, इसमें जो स्प्रिंग जो है कट हो गई, तो इसका साउंड जो है इसमें आ रहा है। ये वीडियो में आपको जानकारी मिली है तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि पहले आपको ऐसा कभी भी फॉल्ट आया हुआ है या फिर ये पहली बार आप देख रहे हैं। थैंक यू। 220 पल्सर है। इसमें क्या है, गाड़ी में स्टार्टिंग साउंड प्रॉब्लम था। जब भी रेस करेंगे बहुत साउंड आ रहा था, तो हमने सोचा इसका टाइमिंग चेंज जाके, लेकिन टाइमिंग चेंज जाके नहीं था। फिर हमने देखा तो इसका देखिए ये जो है इसका पट्टी जो है टूट गया था और पट्टी टूटने की वजह से जो है इसका सीजर गियर का जो है व्हील जो है अंदर का स्प्रिंग जो है कट हो गया है। ये देखिए ऐसे ही गोल घूम रहा है और इसमें जो है ये सीजर गियर का स्प्रिंग टूटने का और ये पट्टी टूटने का जो आपको वजह है कि क्या है, तो मैं आपको बताता हूँ कि ये बैलेंसर है जो हमारे क्रैंक और क्लच के बीच में जो ऑपरेटिंग के लिए इधर लगा रहता है। तो ये जो बैलेंसर जो है कस्टमर ने कहीं से चेंज करवाया और इसका पुराना वाला मैकेनिक शायद इसको पता नहीं होगा कि इसमें जो है 220 में ये नहीं लगता, ये लगता है 150 में, क्योंकि ये बाहर वाला सिरे से जो है उस मैकेनिक ने क्या किया है, इस बाहर सिरे से ये अंदर आपको ठीक है क्लीन से बैठ जाएगा। तो आपको इधर क्या है फिटिंग सेम रहेगा। फिटिंग सेम रहने की वजह से इसको क्या किया किसी मैकेनिक ने फिट करके जो है गाड़ी को भेजा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। आपको दिखा देता हूँ मैं। तो ये निकाल लिया हमने। तो आपको एक अजब सी चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए इसके अंदर की बेरिंग, जो ये बेरिंग जो है इस काउंटिंग से जो है बड़ी है, क्योंकि इसमें जो है इधर का जो काउंटिंग आया है आपको 220 में और 180 में जो आपको जो है बहुत बड़ा आएगा। और इसका बैलेंसर जो है इसका पीछे वाला मुंह जो है मोटा आएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, इधर जो है आपको ठीक से बैलेंस मिल रहा है बेरिंग में, लेकिन जो अब घूम रहा है ये अंदर जो है इसका बैलेंसर जो है सपोर्ट नहीं कर रहा, वैसे शेक हो रहा है। शेक होने की वजह से जो है इस पट्टी को कट करके, अब ये दूसरी पट्टी लाए हैं हम, इसको पट्टी को कट करके और ये सीजर गियर का जो है इसका स्प्रिंग कट हो गया है। और इसमें जैसे टाइमिंग चेंज आता है
वैसा गंदा सा साउंड शुरू हो गया। तो इसका हम दूसरा बैलेंसर लाए हैं। तो ये देखिए इसका बैलेंसर है, आपको डिफरेंस दिखा देते हैं दोनों में। देखिए आपको डिफरेंस पता लगेगा। ये जो है थोड़ा मोटा आएगा आपको, तो आप एक बार देख लें ठीक से। इन दोनों को अब गौर से देखें, ये जो है मोटा आएगा और ये छोटा आएगा। तो इसकी वजह से जो है गाड़ी में साउंड आ रहा था। लेकिन बाहर से देखेंगे तो आप तो सेम टाइमिंग चेन के बेरिंग गई होगी या फिर कहीं कोई टच हो रहा है पार्ट्स, ऐसा साउंड आपको आएगा। तो आप ध्यान से कभी भी काम करें। अगर आपको जानकारी नहीं है या फिर किसी से पूछें, अगर जानकारी है तो सही काम करके दें। क्योंकि देखिए ये दो बार काम हो गया, इस एक गलती की वजह से जो है इसका सीजर गियर चला गया और इसका पट्टी चला गया। अभी हमें जो है शोरूम पे स्टॉक नहीं मिला, तो हमने स्क्रैप से लिया है इसका एक पट्टी और ये जो बैलेंसर है, ये बैलेंसर और ये इसका सीजर गियर। तो तीनों को अभी हम फिट करेंगे। फिट करने के बाद जो है आपको गाड़ी में साउंड चेक कराएंगे। थैंक यू।